ये है फायर अलार्म। देखते ये पूरा अच्छे से काम करे। अगर इसका वीडियो आपको चाहिए तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। ये जो फायर होता है ना, इसके अंदर होते हैं 3 टाइप के विजिबल लाइट्स। इनमें से पहला होता है अल्ट्रावायलेट लाइट, दूसरा होता है इंफ्रारेड लाइट और तीसरा होता है विजिबल लाइट। विजिबल लाइट को हम अपने आंखों से देख सकते हैं, पर इंफ्रारेड और अल्ट्रावायलेट को हम नहीं देख सकते। जो वो लाइट होता है, जो इंफ्रारेड लाइट होता है, ये जो इंफ्रारेड रिसीवर लगा हुआ है वो उसी लाइट से थोड़ा माइक्रो वोल्टेज जनरेट करता है। वो माइक्रो वोल्टेज जाता है जैसे एनपीएन ट्रांजिस्टर के बेस पिन, मतलब कि एनपीएन जो पी वाला पॉइंट होता है वहाँ पे जो थोड़ा माइक्रो वोल्टेज जाता है, तो वो इस वाले साइड से जो नेगेटिव वोल्टेज है वो पास करने देता है इस वाले साइड को। जैसे कि जो नेगेटिव वोल्टेज है वो यहाँ पे यहाँ पर और यहाँ पर पहुंच जाता है और ये सर्किट पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर आपका एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। जय हिंद।